कोलैप्स अर्थक्वेक क्या होते हैं? जब कुछ ना कुछ हम केमिकल वगैरह का रिएक्शन करते हैं तो वो क्या होता है? कोलैप्स अर्थक्वेक होता है। वहीं एक्सप्लोजन अर्थक्वेक भी वही है कि जब कुछ ना कुछ हम एक्सप्लोजन करते हैं, जैसे न्यूक्लियर एक्सप्लोजन कर रहे हैं तो उसमें इतनी पावर होती है कि पूरी धरती को हिला देती है। इसी तरीके से एक्सप्लोजन अर्थक्वेक होता है। रिजर्वॉयर इंड्यूस्ड अर्थक्वेक, आप लोगों ने देखा होगा ना, रिजर्वॉयर होते हैं, डैम बने होते हैं जिसपे, तो वाटर की कितने वेट होता है, वाटर का बहुत ज्यादा वेट होता है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है, अगर ये जगह है, ये क्या है, एक रिजर्वॉयर है, क्या है ये? रिजर्वॉयर। इसकी जो रिजर्वॉयर का, इसमें पानी भरा है, कितने लाखों टनों का पानी भरा होता है। तो ये क्या करता है, जो इसकी जो ये है, इससे ये जो प्लेट है ये क्या होती है? कमजोर होती जाती है और ये ब्रेक कर जाती है, जिसकी वजह से काफी बार डैम भी ब्रेक होते हैं और वहीं भूकंप का भी कारण बनते हैं रिजर्वॉयर।